કંપનીના બેદરકારીથી ની મોત નારોલ વિસ્તારમાં ટોરેન્ટ પાવર અને એમસી ની બેદરકારી વીજ કરંટ લાગવાથી એક પતિ પત્નીનું મોત થયું હતું જેના અમદાવાદ આમ આદમી પાર્ટીએ આ દુઃખદ ઘટનાનો ઉગ્ર વિરોધ કર્યો હતો આ દુઃખદ ઘટના સંદર્ભે આમ આદમી પાર્ટી મધ્ય ઝોન કાર્યકારી પ્રમુખ ડોક્ટર જુએલ વસરાએ જણાવ્યું હતું કે એએમસી અને ટોરેન્ટ પાવરની ઘોર બેદરકારીથી દંપતીનું દુઃખદ મૃત્યુ થયું છે આમ આદમી પાર્ટીના આ ઘટનાને વખોડે છે આમ આદમી પાર્ટી માંગ કરે છે કે ટોરેન્ટ પાવર તરફથી મૃતક પરિવારને બે કરોડ રૂપિયા વળતર આપવામાં આવે આ ઘટના માટે જવાબદાર એએમસી અને ટોરેન્ટ પાવર સામે કડક કાર્યવાહી કરવા માટે નારોલ પોલીસ સ્ટેશનમાં આવેદનપત્ર આપવામાં આવ્યું હતું ડોક્ટર જ્વેલ વસરાએ જણાવ્યું વધુમાં જણાવ્યું હતું કે અચાનક મૃત્યુના સમાચાર ખૂબ જ દુઃખદ છે આ દુઃખની ઘડીમાં આમ આદમી પાર્ટીના પ્રદેશ હોદ્દેદારો વિનય ગુપ્તા લીગલ સેલના નાગેશ નાગેન્દ્ર મિશ્રા દાણી લીમડા વિધાનસભા પ્રભારી હિરેન ગોહિલની આગેવાનીમાં પંડિત પરિવારને ન્યાય મળે તે માટે કલેકટરને પત્ર આપવામાં આવ્યું

जो थो आपने कि रोज ये पानी आपको आपको ओके वो एरिया का नाम आपको पता ही होगा जहा पे काम चालू है आप एक दो तो चाली का नाम लिखवा दो और उसका मैं अपडेट फिर आपसे लेते रहूँगा पटेल सर्दी शुक्र लेटेस्ट ले तो आप ये एक एक चाली चाली बता रहा हूं तो तो ऐसा हाँ है ही ही नहीं कि करोगे उससे जुड़ा हुआ अगल बगल की जितनी भी चाली है तेखे तेखे, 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 तेखे तेख, तेखे, तेख, तेख है ना ख़राबी नो हो जाएगा मेरे को नंबर दे दीजिए डबल

आपके पास आदमी है सब पूछे भाई ढक्कन टूटा है ढक्कन लेके जा लगा दे थोड़ा रिपेयरिंग करना है उसको कर दे हाँ। आपको तो ऑर्डर ही करना रहता है क्योंकि काम करना बहुत जरूरी है चालियों में बहुत ज्यादा तकलीफ है तकलीफ एक चीज की ये है कि मौत हो रही है मौत कैसे हो रही है डेंगू मलेरिया टाइफॉइड पेट दर्द उल्टी ये सारी तकलीफें हो रही है अभी आप शाम के टाइम में किसी भी झोला छाप डॉक्टर के भी क्लिनिक पे आप जाओगे ना देखोगे चालीस पचास की भीड़ लगी हुई है आप एनजी हॉस्पिटल में जाओगे ना तो लाइन लगी हुई है तो ये सारी तकलीफें इसमें क्या हो रहा है ना ये मौत का कारण बन रहा है अहमदाबाद म्यूनिसपल कॉर्पोरेशन पर छोटी सी तो जनता का थोड़ा सा क्या है ना कि ना जैसे नारोल में कल हुआ देखे दो बच्चे मर गए खड्डा हुआ तो का पानी हुआ एक मरवी महिला एक मर गई नगर में तोड़ने गए थे तो उन्होंने अपने आत्महत्या तो कर लिया एक थोड़ा रोष बढ़ रहा है एम सी के जो भी अधिकारी कर्मचारी है उनके प्रति जनता का ना क्या है कि इन लोगों को एक बार सबक सीख लेनी चाहिए आप जैसे बताए कि हम खुद जाते हैं वहाँ पे खड़े होकर काम कराते हैं तो ये सीख चाहिए आपके एक फोन से आपके कर्मचारी जो भी है जब वहाँ जा सकते हैं आपका मटेरियल पड़ा है आप काम करा सकते है क्यों नहीं करते भाई डेढ़ लाख दो लाख पगार ले रहे हो मस्त का रूम में बैठे हुए चारियों में बैठे बेचारे डेंगू मलेरिया उससे परेशान है करके मैं मेरे लड़के को छह दिन एडमिट करके अभी निकाल के लेके आए पैंतालीस हजार का बिल बना डेंगू ठीक है अभी चार पाँच दिन उसको ये तो ये सब मच्छर वच्छर डेंगू मलेरिया गरीब आदमी तो मरी जाएंगे ना खाने के ठिकाने करेंगे एल जी हॉस्पिटल में जाओ तो पता चलता है दस बीस परसेंट दवा मिलता है बाकी सब बाहर से लेना पड़ता है वही तो नाम का सरकारी अस्पताल है तो ये सारी सुविधाएं अगर जनता को नहीं मिलेगी शालियों में रहने वालों का तो जिंदगी एकदम नरक हो गया है कैसे रह रहे हैं कैसे पेट अपना पाल रहे कैसे बच्चों को पढ़ा रहे क्योंकि सरकारी स्कूल तो पूरी पूरी नरक हो गई है बिल्कुल बंद होते जा रही है तो बहुत सारी समस्याएं हैं थोड़ा आप लोग को भी ध्यान देना चाहिए क्योंकि मैं तो एक ही बोलता हूँ देखो आप भी एक इंसान हो ये पब्लिक भी एक इंसान है आपका भी परिवार है इनका भी परिवार है तो एक जैसा दूसरे के प्रति सोचना भी चाहिए नहीं तो जवाब तो देखो आपको डेढ़ लाख दो लाख वो ला। भी पगार मिलता है आप लोग सब कुछ जवाब एक बार भगवान के प्रति भी हमने कर्म क्या किया हमको, हमको तो आपने इतना अच्छा बनाया सरकारी नौकरी दिया तो अच्छा का थोड़ी दुआ मिले आपको पब्लिक आपके पास टोला लेके आवे ना साहब साहब बोल के ना आपको गले में हार माला पहना के आपका धन्यवाद करेगी मेरा जीवन बना दिया अच्छा पब्लिक भी काम साहब ન્યાય મળે અને બે કરોડ રૂપિયા સહાય મળે અને બીજું દિવસે જ્યાં સુધી નહી થાય આ લોકો ટોરન્ટ પાવર વાળા કે ટોરન્ટ પાવર જવાબદાર અધિકારીઓ વિરુદ્ધ કાર્યવાહી નહીં કરે એફઆઈઆર